हेलो फ्रेंड, कैसे हो सभी लोग। यहाँ तो भैया बारिश हो रही बहुत तेज़ की, और हवा भी बहुत तेज़ चल रही है। पूरा देखिए बारिश ही हो रही है सब। ये नीचे इतना पानी देखिए। एक मार्केट लगी थी, अभी लगनी शुरू हुई थी, लेकिन वो बारिश की वजह से सब पानी भर गया। ये देखिए गाड़ी बिल्कुल पानी में निकलती है। और सभी फ्रेंड प्लीज़ कमेंट करके बताइए कैसा लग रहा है इधर का पूरा एरिया। और सभी को बारिश के मौसम में घूमने वाला तो है, लेकिन हवा बहुत तेज़ चल रही है, तो हवा में तो खैर घूमना नहीं चाहिए, क्योंकि हवा में तो सर्दी लग जाएगी, बहुत तेज़ की हवा चल रही है। और ये जा रहा है प्लेन, जा रहा है, पता भी नहीं चल रहा है कहाँ बादल में छुप गया। इतनी बारिश की वजह से धूली छाई हुई है, प्लेन का ही नहीं पता चल रहा बादल में कहाँ घुस गया। तो गाइस सभी लोग मेरे वीडियो को लाइक और सपोर्ट करिएगा। मैं पहली बार आज वीडियो बना रहा हूँ, तो सभी लोग लाइक और सपोर्ट करिएगा ज़रूर। और ये